मध्य प्रदेश में जोरदार बारिश के चलते लोगों का जीवन अस्त व्यस्त हो गया है, जिसकी चपेट में अब यातायात व्यवस्था भी आ गई है, जिसके चलते हाल ही में रेलवे विभाग ने इंदौर पुणे ट्रेन निरस्त कर दी है। मध्य प्रदेश में मूसलाधार बारिश के चलते मंदसौर नीमच बाढ़ प्रभावित क्षेत्र बन चुके हैं, जिसके चलते मंदसौर नीमच में ट्रेनों की आवाजाही नहीं हो पा रही है। हाल ही में पश्चिम रेलवे ने इंदौर पुणे ट्रेन निरस्त कर दी है, जिससे यात्रियों को काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। देखिएगा, एक इंदौर से पुरी के बीच चलती है हमसफ़र एक्सप्रेस। इसको हम लोगों ने पहले से ही डिक्लेयर कर रखा था कि 17 तारीख को यहाँ से नहीं जाएगी और 18 तारीख को पुरी से नहीं चलेगी, तो ये एक गाड़ी निरस्त है। साथ में हम लोगों ने जो मानसून आया था उससे पहले ही मानसून की पूरी तैयारी कर रखी थी। उसके कारण हमारे इंदौर में जो रेलों का संचालन था बिल्कुल सुचारू रहा था। अगर जैसे गुजरात में बारिश हुई, वहाँ पानी भराव के कारण, या राजस्थान में पानी भराव के कारण, कोटा में या मंदसौर में पानी के कारण हमारी गाड़ियाँ वहाँ से नहीं आई हैं, लेकिन इंदौर में जो भी गाड़ी आई है वो यहाँ से टाइम से रवाना हुई है, क्योंकि रेल ट्रैक पे बिल्कुल उससे पहले ही क्लियर कर दिए गए थे। जितनी भी नाली हैं, ड्रेनेज हैं, उनको क्लियर कर दिया गया था। साथ में जो रेलवे ट्रैक के आसपास में जो पेड़ होते हैं और कमज़ोर होते हैं, बहुत ज़्यादा कमज़ोर होते हैं, उनको हम लोगों ने निकाल दिया था और ट्रिमिंग की थी पेड़ों की, जिससे कि कोई डिस्टर्बेंस नहीं हो, क्योंकि बरसात के मौसम में अक्सर पेड़ ट्रैक पे गिरते हैं, तो वो पहले से ही हम लोगों ने कर रखा था। तो कुल मिला के हमारी मानसून की पूरी तैयारी के कारण हमारा इंदौर का रेल यातायात बिल्कुल अच्छे से चला है, इसमें कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आई है।